तो दोस्तों फिर से स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में। और काफ़ी दिनों के बाद जो है वीडियो आ रही है। तो अभी मैं एक कस्टमर का मोटर मेरे पास आया हुआ है। तो अभी इसके अंदर जो प्रॉब्लम है वो ये है कि ये बहुत आवाज़ कर रहा है, इतना ज़्यादा आवाज़ कर रहा है जिसकी वजह से जो है आसपास के लोगों को भी प्रॉब्लम हो रही है। और चलिए पहले इसको मैं चेक करा देता हूँ आपको, उसके बाद में हम इसको चेक करेंगे और देखेंगे इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है और इसके जो है क्या क्या इसका प्रॉब्लम हो सकता है इस आवाज़ में और क्या क्या करना चाहिए। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अभी जस्ट ये खुल के आया हुआ है, तो इसका हम पहले यहाँ से इसका इंसुलेशन यहाँ से निकाल लेंगे। ठीक है। तो कई सारे केस में जो है इस तरह का प्रॉब्लम आता है और काफ़ी बार जो है लोग घबरा जाते हैं कि ये प्रॉब्लम क्यों है और जिसको नहीं पता होता है। तो चलिए आज मैं इस वीडियो में आपका सारा डाउट क्लियर कर दूंगा। ठीक है। तो ये क्रॉम्पटन का मोटर है जो कि आधा HP का है। ठीक है। तो चलिए इसको मैं अभी यहाँ से मैंने इसको छील लिया है दोनों वायर को और चलिए इसको हम पहले चेक करेंगे। तो जो मोटर आप कभी भी रिपेयरिंग के लिए लें तो सबसे पहले जो है उसको सीरीज में चेक कर लें कि इसकी जो बॉडी वगैरह है वो परफेक्ट है या बॉडी शॉर्ट वगैरह तो नहीं है। तो अभी मैं यहाँ पर लगाया हूँ तो किसी तरह का कोई बॉडी अर्थ इसके अंदर नहीं मौजूद है। ये देखिए बिल्कुल ओके है। अब यहाँ से मैं इसको डायरेक्ट ऑन करता हूँ और मोटर को चला के आपको आवाज़ सुनाता हूँ। तो अभी आपने सुना कि इसकी आवाज़ मोबाइल में जब इतनी आवाज़ इसकी आ रही है तो घर वालों को कितनी ज़्यादा इसकी आवाज़ परेशान करती होगी। तो चलिए एक बार फिर से आपको इसकी आवाज़ सुनाता हूँ। तो आपने सुना इसकी आवाज़। तो अभी इसके अंदर जो प्रॉब्लम जो बिल्कुल क्लियरली यहाँ पर समझ में आ रहा है कि इसकी जो बेयरिंग है वो ख़राब हो चुकी है और इसी वजह से जो है ये इतनी सारी आवाज़ कर रहा है। तो इसका जो है 2 बेयरिंग उसके अंदर लगा होता है और एक यहाँ पर पीछे साइड में लगा होता है और एक यहाँ पर लगा होता है। तो जो बैक साइड का बेयरिंग है वो आपको आसानी से आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जो बेयरिंग लगा होता है उसके लिए आपको बहुत सारी प्रॉब्लम का जो है सामना करना पड़ता है, क्योंकि उसके लिए जो है आपको ये हेड खोलना पड़ता है और अभी इसकी कंडीशन जो है बहुत ज़्यादा ख़राब है। यहाँ पूरा नट वगैरह जो है इसका सड़ा हुआ है। ठीक है। तो इस केस में जो है आपको ये पूरा खोलना पड़ेगा। इसके अंदर का वाटर सील, इसका एम्पलर, सारा कुछ जो है इसका खोलना पड़ेगा। उसके बाद ही आप जो है इसके अंदर वाला जो बेयरिंग है वो आप चेंज कर सकते हैं। और इसके अंदर जो बेयरिंग का नंबर है वो 62002। ठीक है। तो इस तरह का जो है नंबर का बेयरिंग इसके अंदर, यानी कि 2 नंबर का बेयरिंग इसके अंदर जो है लगा होता है। ठीक है। तो अभी चलिए पहले इसका मैं कवर खोल के आपको दिखाता हूँ कि इसका जो है पीछे वाला बेयरिंग ख़राब है या फिर अंदर का भी बेयरिंग ख़राब है। ऐसे केस में तो आपको दोनों ही बेयरिंग चेंज कर लेना ज़्यादा बेहतर है, पर फिर भी इसको एक बार हम चेक कर लेंगे, क्योंकि अगर एक ही बेयरिंग ख़राब होगा तो हम कस्टमर से बात करेंगे कि आपका एक ही बेयरिंग ख़राब है तो क्या करना है। अगर ये बेयरिंग भी चेंज करना है तो उसका जो कॉस्ट है वो ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि सील वगैरह सारा बदलना पड़ सकता है, नट बोल्ट वगैरह इसका सारा चेंज करना पड़ सकता है, जिस वजह से जो है कॉस्ट कस्टमर का बढ़ जाएगा। तो चलिए अपने एरिया में आप कितना बेयरिंग का चार्ज लेते हैं और एक बार कमेंट में ज़रूर बता देना, और कौन कौन से एरिया में कहाँ कहाँ पर जो है कितना चार्ज लगता है बेयरिंग बदलने का दोनों और वाटर सील के साथ में, एक बार कमेंट कर देना तो मुझे भी एक नॉलेज हो जाएगा कि लगभग जो है सिमिलर है या फिर थोड़ा अलग अलग है। तो वैसे भी तो अलग अलग होगा ही हर एरिया का। तो चलिए इसको मैं खोल लेता हूँ। अभी इसकी जो कंडीशन है वो बहुत ज़्यादा ख़राब है और यहाँ पर इसको खोलना बहुत मुश्किल है। तो अभी इसका ढक्कन जो है बैक साइड का कवर इसका खुल गया है यहाँ पर। ठीक है। ये देखिए खोल दिया हूँ और इसके अंदर जो है कितना सारा डस्ट भरा हुआ है और ये देखिए ढक्कन के साथ ही इसके अंदर कितना सारा कीचड़ भरा हुआ है। तो अभी इसके अंदर जो प्रॉब्लम है, चलिए तो इससे पता चल रहा है कि इसकी जो बेयरिंग है वो दोनों ही ख़राब है। तो इसका दोनों ही बेयरिंग बदलना पड़ेगा मुझे और
यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके सारे के सारे नट जो हैं पूरे के पूरे एकदम डस्टेड हो चुके हैं और इस सारे नट को हमें जो है खोलना पड़ेगा और जिसके लिए हमें WD-40 का इस्तेमाल भी करना पड़ सकता है। तो इस तरह का आवाज़ जब भी आता है तो आपको मोटर की बेयरिंग को बदलना है, या कई बार जो है इसके अंदर एम्पलर का आवाज़ भी आता है जो कि ब्रास का होता है और वो घसने की वजह से जो आवाज़ आ जाती है। तो इसकी बेयरिंग को किस तरह से बदलते हैं इसका जो वीडियो है वो मैं नेक्स्ट पार्ट में डाल दूंगा, आप लोग कमेंट करना, ठीक है। और वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना इस तरह का वीडियो देखने के लिए। और भी बहुत सारे वीडियोस मेरे चैनल पर आपको मिल जाएंगे, गीज़र से रिलेटेड, वॉशिंग मशीन से रिलेटेड, फ्रिज से रिलेटेड बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक्स वीडियोस मेरे चैनल पर आपको मिल जाएंगे। तो एक बार वीडियो को देख करके और चैनल पे विजिट करना ताकि आपका किसी भी काम का वीडियो मेरे चैनल पर अगर होगी तो आपको उससे मदद मिल सकती है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।